إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد اجیب دعوت الداعی اذا دعان اعوذ باللہ اجیب دعوت الداعی اذا دعان فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا به لعلہم یرشدون قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا دعا احدکم فلا یقل اللهم اغفر لي ان شئت وارحمني ان شئت وارزقني ان شئت وليعظم مسألته انه ليفعل ما يشاء ولا مكره له رواح البخاری صدق اللہ العظیم حمد و ثنا تعریف و ثنا مالک عرض و سما کے لیے خالق کائنات کے لیے اگر درختوں کو کلمے بنا دیا جائے سمندروں کے پانی کو سیاہی بنا دیا جائے اللہ تعالیٰ کے کلمات کو لکھنا شروع کر دیا جائے تو اللہ تعالیٰ کے کلمات کی تعداد اتنی زیادہ ہے کہ مکمل نہیں ہو سکتی سات سمندر اور بھی آ جائیں گے نا تو اللہ تعالیٰ کے کلمات مکمل نہیں ہو سکتے اس کے بعد لا تعداد درود و سلام میرے اور آپ کے پیارے پیغمبر ہادی برحق رحمت عالم روح چمن روح سنم روح زمانہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس و مطہر پر حضرات ذی‌وقار وقت 10 منٹ لیٹ ہو چکا تھا راستے میں تو اس وجہ سے میں انشاءاللہ اختصار کا ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے نا جو چیزیں آپ کو انشاءاللہ آج سکھا کے جاؤں گا اس پہ ذرا غور و فکر کیجئے گا موضوع ہمارا چل رہا تھا کہ دعا کے آداب کیا ہیں اور دعا کے آداب میں آپ کو بتایا تھا کہ اللہ تعالیٰ سے جب بھی آپ دعا کیا کریں نا تو عاجزی انکساری خشوع اور خضوع کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کیسے کرنی چاہیے عاجزی کے ساتھ انکساری کے ساتھ کیوں ہم اللہ تعالیٰ کے فقیر ہیں ہم کون ہیں ہم اللہ کے فقیر ہیں مانگتے ہیں اور آپ دیکھیں مانگتا جب کسی سے مانگنے کے لیے جاتا نا فقیر
फकीर मांगने के लिए आते हैं, अगर वो हमसे जरा तरले से मांगे, ओए पैसा डाल, कहना जा काम कर, काम कर, एक तो मैं तेरे पैसे दवा, तू मामा लग रहा, जा अल्लाह दे फकीर सी, और वो हमारा मांगता नहीं है, मांगता ना हमसे, हम उसे फकीर कहलाते हैं। लेकिन वो ये लेदर कौन चला रहा है मस्जिद के अंदर? अच्छा वो जो अल्लाह के दर का फकीर, कि जिस अल्लाह ने तुम्हें पैदा किया है, खलाक आलम, फरमाया फातिर السماوات والارض, और तुम्हें पहले पैदा करने वाला, सबसे पहले पैदा करने वाला अल्लाह, हम उसके दर के फकीर हैं। और जब उसके दर पे जाया करो ना, आजिज़ी इनकसारी और एक फकीर बन के जाया करो, और फकीर बन के अपने अल्लाह ताला से दुआ किया करो, और अल्लाह ताला इस चीज को बहुत खुश होता है। जो बंदा ये समझता है एक फकीर बन के अपने अल्लाह के सामने दुआ करता है ना, अल्लाह ताला इस चीज को ना, अल्लाह ताला कबूल करता है उसकी दुआ। और उसके साथ साथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरीकेकार बताए थे, जिसमें बताया था कि अपने कंधों के बराबर हाथ उठा के, हाथों को जोड़ के एक तमीज़ के साथ अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए। और उसके साथ साथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो तरीका था, तरीका ये था कि वो एक दुआ को दो तीन दफ़ा अल्लाह ताला से किया, तीन दफ़ा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दुआ को किया करते थे, और उसमें हमद और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजना। अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे आप दुआ के अंदर दुरूद नहीं ना भेजेंगे, तो वो दुआ आपकी कबूल नहीं होगी, वो दुआ नहीं कबूल होती। और उसके बाद दुआ का इख्तिताम भी इसी पे होना चाहिए, अल्लाह की हमद पर और दुरूद पर। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या तरीका था कि हाथों को अपने मुंह पे फेरते। अब ये जो हाथों को हम अपने मुंह पे दुआ के बाद फेरते हैं ना, ये भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया हुआ है। कोई ये नहीं है कि ऐसे दुआ को फेरना, ये भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे हम अमल करते हैं। अब जब नमाज के बाद इमाम साहब जमात करवा के पीछे आपकी तरफ मुंह करते हैं, ये भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। ये सारे तरीके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके हैं। और दुआ पे क्या करना, दोनों हाथों को अपने चेहरे पे, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुआ मांगने के तरीकों में से तरीका है। और उसके बाद अल्लाह ताला से गुनाह की और कतअ रहम की दुआ जो है ना, वो नहीं करनी चाहिए। अल्लाह के नबी ने मना फरमाया क्योंकि वो कबूल भी नहीं होती। हम अपने किसी भाई के लिए कतअ रहमी के लिए, जुल्म के लिए दुआ करें, वो भी दुआ नहीं कबूल होती। और गुनाह के लिए दुआ करें जो जायज काम नहीं है, वो भी नहीं दुआ कबूल होती। जो आज बात आपको बतानी है ना कि अल्लाह ताला से दुआ मांगने में से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हम गलती करते हैं, मुझ समेत सब गलती करते हैं दुआ के अंदर, हम क्या कहते हैं? अल्लाह के नबी से फरमाते हैं, इज़ा दुआ अहदुकुम फला यकुल, जब दुआ करो ना तो ये मत ना कहो, ये ना कहो, क्या ना कहो? फरमाया अल्लाहुम्मग़फिरली इनशिता वरहमनी इनशिता वरज़ुकनी इनशिता वलयअज़िम मसअलतहु इन्नहु ला यफ़अलु मा यशाउ वला मुक्रिहा लहु, के ए अल्लाह तू चाहे तो बख्श दे, अल्लाह तू चाहे तो बख्श दे, तू चाहे तो रहम कर दे। क्या दुआ कर रहा है अल्लाह ताला से? कई लोग ना पोते चंगे बन जाते, बहुत चंगे बन जाते ने, बहुत नेक बन जाते ने, अल्लाह तू चाहे तो बख्श दे, तू चाहे तो रहम कर दे, तू चाहे तो रोजी दे दे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसे कहना नहीं चाहिए। अल्लाह चाहे, अल्लाह को तुम कह रहे हो कि अल्लाह ताला चाहे तो मर्जी, वो तो चाहता है, सब कुछ तो वही चाहता है। उसके पास तो खजाने के इतने वसी खजाने हैं उसके पास कि फरमाया सारी कायनात को नवाजा, जन्नत भी बना दी, जहन्नम भी बना दिए, आसमान जमीन भी बना दिए, सारी दुनिया को नवाज के बिना उसके खजाने में पता कितनी कमी होती है। जिस तरह एक सुई को समुंदर के अंदर डाल के बाहर निकालते हैं, कोई समुंदर को फर्क पड़ता है? सबको दे दो, उसको कोई फर्क ही नहीं पड़ता। और उसको क्या कहते हुए हो?
अल्लाह तू चाहे तो माफ कर। ये कोई तरीका तुम्हारा? तुम अल्लाह को, अल्लाह तू ही चाहता है, मर्जी तेरी, अल्लाह तू मुझे माफ कर। ये चाह का लफ्ज निकाल दो, अल्लाह तू हमें माफ कर, अल्लाह तू हमें रिस्क दे, अल्लाह अल्लाह तू हमें रिस्क दे, और अल्लाह तू हमें हम पे रहम फरमा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये दुआ किया करो, ये अल्लाह ताला से ना कहा करो। और हज़रत अम्मी आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की जो दुआ थी, कि जो अम्मी आयशा ने दुआ सिखाई थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अम्मी आयशा को दुआ सिखाई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से दुआएं मांगते रहते, बहुत दुआएं मांगते रहते थे। अम्मी आयशा सिद्दीका ने कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इतनी दुआएं क्यों मांगते? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आयशा तू ये दुआ मांगा, कौन सी दुआ है? बहुत बहुत कम लोगों को आती है, और मुझे भी अभी थोड़ा अरसा पहले आई है। मेरा दिल कर रहा था कि मैं आऊं तो सबसे पहले आके ना यहाँ दुआ लिखूं, लेकिन फिर आज कुछ लेट भी हो गया, तो इस वजह से इंशाल्लाह आज इंशाल्लाह लिखते हैं, या हाजी साहब पीछे से लिख लेंगे, अगले जुमे आप पढ़ सकते हैं। इस दुआ को लाजमी याद किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सी अल्लाह से दुआ करते थे? ऐसी दुआ जिसके अंदर सब कुछ आ जाता है, और ये दुआ आपने याद करी। क्या दुआ है? अल्लाह के नबी से फरमाते हैं कि आयशा, अम्मी आयशा कहती है मुझे अल्लाह के नबी से ये दुआ सिखाई है कि अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिनल खैर कुल्लिही आजिलिही व आजिलिही। ए अल्लाह मैं तुझसे दुनिया आखिरत की सारी भलाई की दुआ मांगू, सब कुछ याद। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिनल खैर कुल्लिही आजिलिही व आजिलिही। ए अल्लाह मैं तुझसे दुनिया आखरत की सारी भलाइयों की दुआ मांगता हूँ। और क्या कहता है? मा अलिमतु मिनहुम व मा लम अअलम, जो मुझको मालूम है और जो मुझे नहीं मालूम। अल्लाह मुन्नू नहीं पता, तू कहना अल्लाह चाहे तो मुन्नू रिज़क देगा, जैसे कहना अल्लाह तू चाहे तो अंज काट दे, तू है के तो अल्लाह ने कहा अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिनल खैर कुल्लिही आजिलिही व आजिलिही। अल्लाह मैं तुझसे हर दुनिया आखिरत की भलाई का सवाल करता हूं, मा अलिमतु मिनहुम व मा लम अअलम, जो मुझे पता है जो मुझे नहीं पता। मुन्नू ने पता मेरे से खैर है कि नहीं, ऐ मैं तेरे सुपुर्द कर देता, छोटी जी दुआ कितना खुशहाल। दुनिया आखिरत ये दुआओं के खजाने हैं कि जिनको हम मांग लेके के लिए तैयार ही नहीं, वैसे हम कब्र पे जाके अपने सर को झुका देंगे, चादरें चढ़ा देंगे, मौलवी पे नोटों की बरसात कर देंगे, लेकिन जब अपने अल्लाह से दुआ का वक्त आता है वो हम अपने अल्लाह ताला से ये जुमला भी नहीं कह सकते कि अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिनल खैर कुल्लिही आजिलिही व आजिलिही। अल्लाह मैं तुझसे दुनिया आखरत की सारी भलाइयां, हर खैर। खैर क्या होती है? रिज़क भी आ गया। खैर क्या है? रहम भी आ गया। खैर क्या है? माफी भी आ गई। खैर क्या है? अल्लाह तेरी हिफाजत भी करता है। खैर क्या? अल्लाह तुझे हादसों से बचा लेता है। खैर क्या? अल्लाह ताला तुझे सारी बीमारियों से बचा लेता है। खैर क्या? अल्लाह तेरे बाल बच्चों की भलाई कर, और दुनिया आखरत की सारी भलाई अल्लाह सब गमों से दूर ही कर दे। और ये दुआ किसने सिखाई? हमारे आका ने सिखाई। ये किसी मौलवी की दुआ नहीं, या कोई जोर जोर के दुआएं नहीं बनाई। ये दुआ जो है हमारे प्यारे पैगंबर की दुआ। हमसे कभी आप ये दुआ नहीं सुनी कि हम कहेंगे जी साढ़े मौलवी साहब ने ऐ फरमाया। हम तो सबका एहतराम करते हैं, लेकिन हम मानते हैं तो अल्लाह और अल्लाह के रसूल को मानते हैं। हमें अल्लाह की कसम कुछ आता ही नहीं है, हमें कुछ सिखाया ही नहीं है। हम जिस घरानों के अंदर पैदा हुए ना, उन्होंने समय सिर्फ एक ही चीज सिखाई है, और वो क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह। शिरक नहीं करना, शिरक नहीं करना। हमें क्या सिखाया? जब हम जाते हैं आज भी ट्रैफिक में करते हैं ना सफर, कभी लाहौर, पीछे भी गया लाहौर में भी, जिस दिन मैं जुमा नहीं पढ़ा सका मुझे काम था, जब आता है ना दरबार,
सब लोग कहते हैं दाता का दरबार। हमें हमने जिस घराने के अंदर आंख खोली है ना, हमें उन्होंने ये सिखाया है कि लोगों बच्चों याद रखो दाता जो है ना सिर्फ एक है। और अल्लाह की कसम जब वहां से गुजरते हैं, जब लोग शिर्क को बिदअत कहते हैं, दाता का मतलब है कि देने वाले। ये डिक्शनरी से आप गूगल में सर्च करके देखें दाता का मतलब क्या है, तो हमें यही पता देने वाला। अल्लाह की कसम जब ये हम गुजरते हैं ना, और जब वहां रहता रहा पढ़ता रहा, और जितनी दफा वहां से गुजरता तो मैं यही कहता था कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाह अल्लाह तू एक है, तू बेनियादा, तेरी कोई औलाद नहीं और ना तू किसी की औलाद है, वलम यकुल लहु कुफुवन, तेरा कोई हमसर है ही नहीं, एहतराम सब के लेकिन तेरे जैसा कोई है ही नहीं, ये सब फ्रॉड है, झूठ है, हमें कुछ आता ही नहीं। अगर हमें सिखाया होता तो शायद आज हम यहाँ ना होते। ला इलाहा इल्लल्लाह, अपने बच्चों की चीजें सिखाएं। ये भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो दुआ का तरीका था ना, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जब दुआ करो ना तो सिर्फ इमाम को यह चाहिए कि सिर्फ अपने लिए दुआ ना करे, या एक आधे मखसूस बंदे के लिए दुआ ना करे, बल्कि वो सब लोगों के लिए दुआ करे, सब के लिए दुआ करे। माँ बाप को चाहिए अपनी औलाद के लिए दुआ करे, और माँ बाप को क्या चाहिए, सिर्फ दुनिया की दुआ ना करे, ये ना कहे रब्बाना आतिना फिद्दुनिया हसना वफिल आखिरति, रब्बाना आतिना फिद्दुनिया हसना वमा फिल आखिरति मिन खलाक, सिर्फ दुनिया की भलाई नहीं, फरमाया ये दुआ किया करो रब्बाना आतिना फिद्दुनिया हसना वमा फिल आखिरति हसना वकिना अज़ाबन्नार, आखिरत की भी दुआ करो। हम कहते हैं बस साडी जिहड़ी औलाद ना दुनिया च अल्लाह ताला ने पैसे शैसे दे दे, इज्जत अल्लाह दे दे, प्रोटोकॉल दे दे, उन्होंने अच्छी जिंदगी गुजार सके, लेकिन हमें ये नहीं पता कल को अगर हमारी आंखों के सामने अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे उसे आग में डाला जाएगा तो हम कैसे बर्दाश्त करें। हो जाएगा तेनू का तू मौलवी तू दीन बयान कर रही है, लोग कर दे बाद में इनको पता चलेगा अल्लाह ताला कुरान में कहते हैं। तो हजरात दियोका दुनिया के साथ भलाई की दुआ मांगा करो, जब आप मांगेंगे ना आप मांगेंगे कल को आपकी औलाद भी मिंबरों पे खड़ी हो। हमारे माँ बाप मैं देखता हूँ कि मेरे दादा ने मेरे दादे ने कौन सा ऐसा काम किया होगा कि जिस बरादरी से सुनारे बरादरी से कोई दीन की तरफ नहीं था, लेकिन आज अल्लाह ताला ने मिंबर पे खड़ा कर दिया। कौन सी अल्लाह को दाव पसंद आई, हम तो गुनाहगार खताकार हैं, उस घराने में हमने आंखें खोली। आप जब अल्लाह ताला से दुआएं करेंगे ना तौहीद की और अच्छी चीजें अपने औलाद को सिखाएंगे, कल को आप तो चले जाएंगे कब्र में, जब आपको सुकून मिलेगा ना खिड़की खुलेगी जन्नत की, आप कहेंगे अल्लाह ये खिड़की क्यों खुली है, तो अल्लाह कहेगा वो तेरी औलाद में से एक ऐसे शख्स को अल्लाह ने पैदा किया है कि जिसने मेरी तौहीद को बयान किया, ये उसका तुझे सिला मिले, ये चीजें सिखाए, यही काम आनी है कब्र में, ये माल और दौलत, ये बिल्डिंग है जो आप छोड़ के जाते हैं ना, बड़ी बड़ी जमीनें हैं और मेरे को एने पहली जमीन है, कभी भी नहीं काम, कभी किसी दे काम आई भी नहीं, आनी भी नहीं, आनी हो जरा तू अल्लाह का बूटा ला दे और अपनी औलाद को सिखा दे। और हजरात आगे बात सुने, इसी बात से एक वाकया आपको सुनाता हूँ, एक तारीख इस्लाम के सहाबा ताबी तबा ताबे इनके बाद बहुत बड़े अल्लाह के वली और बहुत बड़े इमाम गुजरे। उस वक्त दौर था जंगें होती थी और जंगों का दौर था, शायद गालबन हजरत उमर का या बनू बास का, मेरे वो जहन से निकल गया। इन्हीं दौर में से इस्लाम के दौर में से वो एक शख्स था, वो मुजाहिद था, उसको ऑर्डर आ गया जंग के लिए, वो निकल गया क्योंकि इस्लाम की तब जंगे फतुहात हुई, क्योंकि पूरी दुनिया में इस्लाम अल्लाह ताला ने गालब किया था। अब वो गया और उसके पास ना कुछ अशरफिया, अच्छी बली अशरफिया, उसने अपने बीवी को देके निकल गया और उसकी बीवी क्या थी, हामला थी, उसके घर अल्लाह ने औलाद की नेमत देनी थी, पर हाल उसको ऑर्डर आ गया और वो आपको पता अल्लाह अल्लाह के रसूल पे अतीउल्लाह वाती रसूल कहने वाले थे, वो निकल गया। अब वो जंग में 25 साल लग गए, 20 या 25 साल, क्योंकि फतुहात होती रही होती रही, घर वापस आते 25 साल। उसकी फैमिली किसके सपोर्ट थी, अल्लाह के सपोर्ट, और निकला किस था, अल्लाह के रास्ते निकला। अब जब आया ना 25 साल के बाद, 25 साल के बाद जब वापस आया ना तो मुजाहिद था, हाथ में नेजा था, गोरे पे सवार था, आके अपने नेजे के साथ अपने घर के दरवाजे को खोला,
اللہ کے شیر نے شیروں کی طرح اپنے دروازے کو کھولا۔ اگو ایک اور اللہ دا شیر نوجوان نکلے، انہیں کہا تینو پتہ نہیں کون ہے تو؟ انہیں کہا تو کون ہے؟ انہیں کہا میں اس گھر دا مالک۔ انہیں کہا میں اس گھر دا مالک۔ دونوں مجاہد، ایک مجاہد اور ایک مجاہد کی اولاد، ان کو نہیں پتا۔ 25 سال بعد ملاقات ہو رہی ہے، لوگوں نے دیکھا، انہوں نے پوچھا کون ہے، لوگ اکٹھے ہوئے، اس نے کہا میرا یہ نام ہے، یہ میرا گھر ہے۔ انہوں نے پہچانا، انہوں نے کہا یہ تیرا بیٹا ہے۔ اور دیکھیں 25 سال بعد آج اپنے بیٹے سے ملا ہوگا تو کیا خوبصورت منظر ہوگا۔ ملے ہیں، اندر گئے ہیں، سب سے پہلے مجاہد نے اپنی بیوی سے پوچھا کہاں اشرفیہ؟ اب تو ہمیں جرت نہیں نہ ہوتی کہ ہم اپنی بیویوں سے سوال کر لیں۔ انہیں جا کے کہا جو میں تمہیں دیکھ گیا تھا میرے مانتے کہاں؟ اس نے کہا بیٹھیں، آرام کریں، آپ کو میں بتاتی ہوں آپ کی امانت کہاں، میں دیتی ہوں لا کو، لا کے آپ کو آپ کی امانت۔ اس نے گھر میں بیٹھا ہے، جب نماز کے لیے مسجد میں گیا تو بڑے بڑے امام بیٹھے ہوئے، جن میں کہتے ہیں حضرت امام مالک بھی بیٹھے، اور ایک درمیان میں بڑا امام اور بڑا سا اس وقت کا جو امامہ یا پگڑی ہوتی ہے نا، شان و شوکت والی۔ اب تو ٹوپی پہننا نا وہ بھی تو ہی نہیں، کہ دنیا کہے گی ایسے مولوی ہے بھی نہیں پانی ٹوپی، بہت ہی بڑی ٹوپی بھی نہیں پانی۔ وہ بڑا امامہ پہنا ہوا، شان و شوکت، عزت۔ آج بھی عرب کے اندر نا بزنس مین کی نہیں بلکہ عالم دین کی عزت، اور یہاں تو نہیں وہاں عزت، کیونکہ انہوں نے عمل کر کے دکھایا۔ اور جب اس نے دیکھا، اس نے بڑا نہ فخر کیا کہ یار کی بند ہے، کڈا وڈا امام ہے جرا سامنے بیٹھا۔ اس نے پہچانا نہیں، داری بات ہے بڑا سا امامہ تھا اور بڑی کرسی پہ بیٹھا ہے امامت کی، اور بڑے بڑے لوگوں، بڑے بڑے امام اس سے حدیث پڑھ رہے ہیں۔ تو اس نے کہا یہ کون ہے؟ کسی سے پوچھا، مسجد نبوی کی بات، یہ کون ہے؟ کہاں فلاں بندہ جو گیا تھا، یہ اس کا بیٹا ہے۔ گھر واپس گیا، بیوی کو کہا کہ، بیوی نے کہا ہاں جی امانت چاہیے؟ میں نے دیکھ لی کہ اللہ تعالیٰ نے کیا بنا دیا، اللہ نے دور حاضر کا نہیں بلکہ پوری امت مسلمہ کا امام بنا دیا۔ اور یہ اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کرے اپنے اولاد کے لیے، آپ کو دعا کا پتہ ہی نہیں کیسے کرنی ہے۔ اللہ جو دنیا کا بھی مالک، آخرت کا بھی مالک، ہم اس سے صرف دعا کرتے ہیں دنیا کی، ہم آخرت کی دعا نہیں کرتے۔ صرف ہمیں نا پنجابی چند نا کہ سانو پیر پہن دیا اگلا لفظ بول دیا۔ اللہ کے نبی کہتے ہیں یہ دعا کرو، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنہ وقنا عذاب النار۔ اللہ مجھے دنیا اور آخرت کی بھلائی عطا فرما، صرف اتنا نہیں، وقنا عذاب النار، اور آگ کے عذاب سے بھی بچا لے۔ اس میں یہ بھی بات آئی کہ جو لوگوں کو آخرت میں عذاب ہوگا نا، جن کو جنت میں بھی ڈالا جائے گا، اس سے پہلے ان کا گناہوں کا عذاب ہوگا، اللہ وہ بھی نہ دے۔ یہ دعا کیا کرے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے۔ اور اس میں یہ بھی دعا ہے، اللہ تعالیٰ سے دنیا بھی مانگی، دنیا کی خوشحالی بھی مانگی، دنیا میں رزق بھی مانگا ہے، دنیا میں گھر بھی مانگا ہے، دنیا میں اللہ سے سواریاں بھی مانگی، سب کچھ مانگا۔ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کیا کرے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھائی ہیں۔ اور یہ کیا دعا تھی؟ حضرت سیدنا عائشہ، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو دعا سکھائی، فرمایا یہ دعا کیا کر عائشہ، اللہم انی اسألک من الخیر کلہ آجلہ وآجلہ ما علمت منہ وما لم اعلم۔ اے اللہ، میں تجھ سے دنیا اور آخرت کی ساری بلائیوں کا سوال کرتا ہوں، آجلی و آجلی، تجھ سے ساری بلائیوں کی دعا مانگتا ہوں، جو مجھے معلوم ہے، جو مجھے نہیں معلوم۔ اور آگے کیا فرمایا؟ اللہم انی اسألک، آگے کیا کہنا ہے؟ اللہم انی اسألک من خیری، اللہم انی اسألک من خیری ما من خیری ما اسألک عبدک و نبیک۔ اے اللہ، اے اللہ، میں تجھ سے اس بلائی کا طالب ہوں جو تیرے بندے اور تیرے نبی نے طلب کی۔
और मैं तेरी पनाह चाहता उस बुराई से जिसे तेरे बंदे और तेरे बंदे ने तुझसे पनाह हासिल की। क्या फरमाया? अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मा सअलका अब्दुका व नबीयुका मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के नबी ने फरमाई थी दुआ के, अल्लाह जो तेरे नबियों ने तुझसे बुलाइयां मांगी है ना, अल्लाह वो सारी बुलाइयां मैं तुझसे मांगू। और हमने क्या कहना है? हमने कहना है अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन खैरि मा सअलका अब्दुका व नबीयुका मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह मैं तुझसे उस भलाई का सवाल करता हूं जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद ने आपसे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भलाई मांगी। और फरमाया ये कहना है वाउज़ु बिका मिन खैरि मा सअलका अब्दुका व नबीयुका, अल्लाह मैं तुझसे इन चीजों की पनाह भी चाहता हूं, दुनिया और आखिरत की भलाई। और आगे क्या अल्फाज है? दुनिया और आखिरत से अल्लाह ताला इसके सारे शरों से अल्लाह ताला से पनाह मांगा। वाउज़ु बिका मिन शर्रि, अल्लाह मैं तुझसे सवाल करता हूँ कुल्ली आजिली व आजिली, मैं हर दुनिया और आखिरत की जो शर है ना उनसे तेरी पनाह मांगू। इसमें सारे शर आ जाते हैं, मा अलिमतु मिन्हु व मा अलम, जो तुझे मालूम है मुझे नहीं मालूम। ये दुआ अल्लाह ताला से मांगा करें। और ये दुआ आप कहीं भी सर्च कर लें, आपको ये दुआ जो हजरत अम्मी आयशा सिद्दीका को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने सिखाई है ना, एक दफा फिर मैं आपके सामने पढ़ता हूँ कि अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिनल खैरि कुल्लिही आजिलिही व आजिली मा अलिमतु मिन्हु व मा लम अअलम, वाउज़ु बिका मिनश शर्रि कुल्लिही आजिलिही व आजिली मा अलिमतु मिन्हु व मा लम अअलम। ये दुआ। और आगे फरमाया अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन खैरि मा सअलका अब्दुका व नबीयुका मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। ये जो पूरी दुआ है ना, ये पूरी दुआ शायद आपको नेट में सही तरह मिल ना सके जो मैंने पूरी दुआ है, लेकिन मैं इंशाल्लाह यहाँ लिख दूंगा, आप याद करेंगे ना इस दुआ को, वादा करें इंशाल्लाह आप दुआ को याद करेंगे ना इंशाल्लाह, वादा सब कर रहे हैं, इनको कैप्चर कर लें। आज तो अल्लाह ताला ने दो दो अल्लाह के बंदे भेजे हैं, आप ये वादा करें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मांगी हुई दुआ को आपने याद कर लिया। ये छोड़ दें ये दुआएं, हमें उन दुआओं का पता ही नहीं है जो हमें सिखाई, हमें पता ही नहीं कौन सी दुआ मांग रही, मांगेंगे ना दुआ इंशाल्लाह। आपने अल्लाह से वादा किया, आप अल्लाह ताला से वादा करें कि आपने ये दुआ मांगी और ये वो दुआ जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ है। बाकी ये सारे काम छोड़ दें, किसी और से मांगना छोड़ दें। अल्लाह ताला आपको बुलाता है एक दर की तरफ और आप दर दर पे जा रहे हैं, आप दर दर पे जा रहे हैं, वो सिर्फ एक दर की तरफ बुलाता है, आप हर दर पे झुकने के लिए तैयार। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह ताला हमें माफ़ फरमाए। तो वक्त भी मुख्तसर हो चुका है, अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। एक आखिरी बात सुन लें क्योंकि अगले जुमे ये फिर मौजू हम इंशाल्लाह तवक्कल अल्लाह का करेंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि दुआ में ना हद से तजावज़ भी नहीं करना, हद से ज्यादती नहीं करनी, कि एक चीज के ना बंदा खैर ही पै जाए। दुआ का क्या तरीका है कि एक शख्स ना साथ बिन अबी वकास रदी अल्लाह ताला अन्हो के पास बैठा हुआ था और तो दुआ क्या कर रहा था, कहता है अल्लाह ताला मुनु ना जन्नत दे विच दाएं पासे इंज करके इंज मार लोए, ऐसे करके ऐसा महल देना। तो हजरत साद ने अबी वकास ने कहा कि तू अल्लाह से ये क्यों कह देता, अल्लाह मैनु जन्नतुल फिरदौस अता फरमा, सब कुछ ये चीजें फिरदौस के अंदर है, नहरें भी हैं। अल्लाह कहता है ना वो जन्नत जो नहरें वाली, मैं सवाल क्या कर रहा है, अल्लाह मुनु सज्जे पासे इंज करके मेरी नहर होए इंज मेरा महल होए, अल्लाह कहा फिर दुआ मांग अल्लाह मुझे जन्नतुल फिरदौस। और अल्लाह ताला से ऐसी दुआ मांगा गया, अल्लाह ताला से कैसी दुआ मांगनी, अल्लाह ताला से मुख्तसर जामिया दुआ मांग। दुआ का तरीका होता है, हमें दुआ मांगने का तरीका ही नहीं आता, हम एक चीज ना फोल फोल के तू उनु मांगना, उनु पता नहीं तेनु कहीं देना, उसको पता नहीं। अब अपने माँ बाप को कहते अब्बा मुझे चीज लेके, उनु पता है एहो जी चीज पसंद आनी है कि नहीं, उसको पता है
तो लेकिन हम अगर अल्लाह ताला को पता है, अल्लाह ताला बेहतर देने वाला है, और वो 99 माँ से 70 माँ से ज्यादा प्यार करने वाला है, और उस अल्लाह ताला को तू इतनी तफसीलों में जाके मांग रहे हैं, मांगने का खुदा का खौफ करें, कोई तमीज के साथ बंदे को मांगना चाहिए अपने अल्लाह ताला से। लोग पता नहीं क्या करते, मुख्तसर और जाम और हर दुआ मांगे। अल्लाह ने मुझसे फरमाया कि अगर आपको आपके जूते के तस्मे का भी सवाल करना, वो भी अल्लाह ताला से हर चीज का सवाल करें, और उसका तरीका जो तरीका आपके सामने रखे, एक जामिया तरीका, दुआ में ज्यादती नहीं करनी, एक तरीका कार के साथ दुआ। आपको कोई चीज पसंद है, आप अपने अल्लाह को अल्लाह मुझे दे दे, और इसमें ये नहीं आपने सोचना कि पता नहीं मिलनी है कि नहीं। जब आपने अल्लाह को कह दिया फरमाया, ये कभी ना सोचे कि पता नहीं मिलनी, वो देने वाला है, वो आपको हर एक चीज देने वाला, और वो देता भी है, लेकिन सिर्फ बुराई और कतर अहमी की जो दुआएं है ना, वो नहीं कबूल होती, और हराम खाने वालों की दुआ नहीं कबूल होती। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।